بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستو نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں گزشتہ دو خطبوں میں میں نے قرآن حکیم کی ایک چھوٹی سی آیت آپ کے سامنے پیش کی تھی آج کے اس خطبہ جمعہ میں اسی آیت کریمہ کا ایک سرسری جائزہ ہلکا سا ایک تبصرہ آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا اللہ رب العالمین نے جو دین دے کر کے اپنے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا تھا اور جس کے لیے اس نے اپنی رضا مندی کا اعلان کیا تھا اور کہا تھا ان الدین عند اللہ الاسلام کہ اللہ کے یہاں محبوب دین پسندیدہ دین صرف اسلام ہے اس دین کی خوبی اور خصوصیت یہ ہے کہ وہ دین زندگی کے تمام پہلوؤں کا احاطہ کیے ہوئے ہے اس دین کی تعلیمات ایک انسان کی زندگی کے تمام مراحل سے متعلق ہیں اسلام کی تعلیمات جیسے مسجد کے لیے ہیں ایسے ہی گھر کے لیے بھی ہیں اسلام کی تعلیمات جیسے معیشت کے لیے ہیں ایسے ہی معاشرت کے لیے بھی ہیں اسلام کی تعلیمات جیسے بندے اور رب کے تعلق کو بیان کرنے کے لیے ہیں ایسے ہی ایک بندے کا دوسرے بندے کے ساتھ تعلق کیسا ہونا چاہیے اس بات کی بھی وضاحت اللہ رب العالمین نے اس دین کے ذریعہ کیا ہے انسان اپنی ذاتی زندگی اور گھریلو زندگی میں کون سا طرز عمل اپنائے اس کی وضاحت اسلام کرتا ہے انسان سیاست کے میدان میں کون سا طریقہ اپنائے اس کی وضاحت اسلام کرتا ہے انسان بین الاقوامی تعلقات میں کون سا رویہ اپنائے اس کی وضاحت اسلام کرتا ہے اسلام کسی ایک جز کسی ایک حصے اور کسی ایک ٹکڑے کا نام نہیں ہے اسلام صرف اس بات کا نام نہیں ہے کہ مسجد میں آؤ تو مسلمان بن جاؤ اور مسجد سے باہر نکلو تو کوئی دوسرا دین کوئی دوسرا دھرم کوئی دوسرا طریقہ اور کوئی دوسری روش اپنانے لگو اسلام اس کا نام نہیں ہے اسلام اس بات کی تعلیم صرف نہیں دیتا کہ نماز کے اندر نماز اللہ کے احکام کی اتباع کریں اللہ کے نازل کردہ شریعت کے مطابق نماز ادا کریں مگر جب معیشت اور معاشرت کی بات آئے تو اللہ کی نازل کردہ شریعت کو پسے پشت ڈال دیں اسلام اس بات کی تعلیم نہیں دیتا اسلام صرف اس بات کی تعلیم نہیں دیتا کہ معیشت اور معاشرت کے اندر آپ اللہ کے احکام کو پیروں تلے روک دیں اسلام صرف اس بات کی تعلیم نہیں دیتا کہ آپ اللہ کے حقوق کی ادائیگی کے لیے شریعت کو مد نظر رکھیں مگر جہاں ذاتی مفاد جہاں ذاتی منفعت کی بات آ جائے وہاں اللہ اور اس کے رسول کے احکام کو ان کے پیغام کو نیست و نابود کر دیں اسلام اس بات کی صرف تعلیم نہیں دیتا اسی لیے میرے رب نے کہا عرش بری سے اعلان فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافۃ اے مسلمانوں اے اللہ والو اے مومنوں سنو مکمل طور سے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ مکمل طور سے اپنے آپ کو اسلام کے حوالے کر دو پورے پورے اسلام کے اندر داخل ہو جاؤ ذرا آپ سوچیں تھوڑی دیر کے لیے غور کریں آپ 10 سال سے نماز پڑھتے ہو 20 سال سے نماز پڑھتے ہو 50 سال سے نماز پڑھتے ہو اللہ کا وعدہ یہ ہے
ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. نماز انسان کو بے حیائیوں سے, نماز انسان کو برائیوں سے, گناہوں سے روکتی ہے. اس نماز کا اثر ہماری زندگی میں, اس نماز کا رزلٹ ہمارے سماج میں نظر کیوں نہیں آتا؟ غور کرو, آپ 40 سال سے نماز پڑھ رہے ہیں. ہر چیز کا ایک رزلٹ ہوتا ہے, ایک نتیجہ ہوتا ہے. ہم روزہ رکھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, صدقہ و خیرات کرتے ہیں, بہت ساری نیکیاں کرتے ہیں. ان تمام نیکیوں کا اثر ہماری زندگی پر مرتب کیوں نہیں ہوتا؟ اندازہ کیجیے. اللہ کا وعدہ یہ ہے, والذین جاہدوا فینا لنہدینہم, جو ہمارے بارے میں, ہماری شریعت کے بارے میں, ہمارے دین کے بارے میں محنت اور مشقت کرتے ہیں, ہم انہیں اپنے راستے کی ہدایت دیتے ہیں. اللہ کا وعدہ ہے. آپ 40 سال سے نماز پڑھتے ہو, 25 سال سے روزہ رکھتے ہو, دن بھر بھوکے پیاسے رہتے ہو, اپنے بدن کو تکلیف اور اذیت پہنچاتے ہو, ان تمام نیکیوں کا اثر ہماری زندگی پر مرتب کیوں نہیں ہوتا؟ اور اس کا رزلٹ کیا ہے؟ ان تمام نیکیوں کا رزلٹ ہمارے اعضاء اور جوارے پر دکھائی دینا چاہیے. ہمارے اعضاء اور جوارے پر اللہ رب العالمین کا خوف طاری ہونا چاہیے. ہمارے اعضاء مسلمان کیوں نہیں ہوتے؟ ہماری زبان مسلمان کیوں نہیں ہوتی؟ ہماری آنکھیں مسلمان کیوں نہیں ہوتی؟ ہمارے ہاتھ مسلمان کیوں نہیں ہوتے؟ ہمارے پیر مسلمان کیوں نہیں ہوتے؟ ہمارا ذہن, ہمارا دماغ مسلمان کیوں نہیں ہوتا؟ فیصلہ آپ کے اوپر ہے. والذین جاہدوا فینا, اللہ کا یہ وعدہ ہے, اور اللہ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا. فالٹ ہے وہ ہماری زندگی میں, ہماری سوچ میں, لیکن دعویٰ ٹھوک رکھا ہے اسلام کا, دعوے داری ہے مسلمان ہونے کا. اللہ فرما رہا ہے, بعض لوگوں کو کہا جاتا ہے ذرا توبہ کرو, گناہوں سے معافی مانگو, تو کہتے ہیں ہم نے کوئی گناہ ہی نہیں کیا ہے. ذرا سوچیں, تصور کریں آپ, کیا یہ مسلمان یہ کہنے کی جرات کر سکتا ہے کہ ہم نے کوئی گناہ نہیں کیا ہے؟ آپ جب گزرگاہوں پر, چوراہوں پر, چائے خانوں پر بیٹھتے ہو اور بیٹھ کر کے وہاں اپنے مسلمان بھائی کی غیبت کرتے ہو, چغلی کرتے ہو, گزرنے والوں کی عزت و آبرو پر حرف گیری کرتے ہو, تو آپ 3 کام کرتے ہو. سن لو غور سے, کتنے کام کرتے ہو؟ 3 کام کرتے ہو آپ. ایک تو اپنے مسلمان بھائی کی عزت و آبرو پر انگلی اٹھاتے ہو, ایک حرام کام کا ارتکاب آپ کرتے ہو, ایک جو کہ آپ کے لیے حرام ہے, ایک حرام کام کا ارتکاب کرتے ہو. دوسرے یہ کہ آپ اپنی نیکیوں کے اعمال میں سے, نامے اعمال میں سے اپنی نیکیوں کا ایک بڑا حصہ اپنے مسلمان بھائی کے بینک میں جمع کرا دیتے ہو. اور تیسرے یہ کہ آپ اپنے اس قول سے, اس عمل سے سماج کے دوسرے لوگوں کو وہ عمل کرنے کا ذریعہ اور موقع اور سبب فراہم کرتے ہو. 3 جرائم کا آپ ارتکاب کرتے ہو. اور سنیں, وہ لوگ بھی جو اس پر واہ واہی کرتے ہیں, جو اس پر عش عش کرتے ہیں, جو اس پر اپنی مسکراہٹوں کے دریا نچھاور کرتے ہیں, وہ لوگ بھی مجرم ہیں. برائی ہو رہی ہے, صرف برائی کا ارتکاب کرنے والا گنہگار نہیں, بلکہ اگر آپ وہاں موجود ہوتے ہو, اگر آپ چپ رہتے ہو تب بھی مجرم ہو, اگر آپ خوش ہوتے ہو تب بھی مجرم ہو, اگر آپ اس کو سنتے ہو تب بھی مجرم ہو. چپ رہتے ہو تب بھی مجرم, خوش ہوتے ہو تب بھی مجرم, اور سنتے بھی ہو تب بھی مجرم. آپ کے اوپر فرض ہے کہ آپ کی موجودگی میں اگر آپ کے کسی مسلمان بھائی کی عزت و آبرو پر کوئی انگلی اٹھا رہا ہے, ڈاکے ڈال رہا ہے, تو آپ کے اوپر فرض ہے کہ آپ اپنے اس مسلمان بھائی کی عزت و آبرو کی حفاظت کیجیے, آپ اپنے مسلمان بھائی کا دفاع کیجیے, آپ کے اوپر فرض ہے. اور اگر آپ یہ نہیں کر سکتے, آپ اپنے مسلمان بھائی کا دفاع نہیں کر سکتے, تو آپ کے اوپر فرض ہے کہ آپ وہاں سے اٹھ کر کے چلے جائیں, آپ کے اوپر فرض ہے. اس لیے اللہ رب العالمین کا اعلان ہے کہ جو اللہ کی آیتوں کا مذاق اڑاتے ہیں, اے مومنو تم لوگ وہاں مت بیٹھو, یہ اللہ کا اعلان ہے, مومنو تم لوگ وہاں مت بیٹھو. مگر آج چائے کی چسکیوں کے ساتھ ساتھ
अपने मुसलमान भाई की इज्जत आबरू को उछाला जाता है और हमें एहसास तक नहीं होता। यही फरमा रहा है मेरा रब, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ्फा, ऐ मुसलमानों, ऐ अल्लाह वालों, मुकम्मल तौर से इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओ। एक पैर इस्लाम के अंदर और दूसरा पैर इस्लाम के बाहर, यह अल्लाह रब्बुल आलमीन को मतलूब नहीं। जाती मनफात, जाती मफाद के खातिर अल्लाह की शरीयत को पेशे नजर रखा जाए, मगर जहां मफाद मुतारिज हो, अपने मफाद से इस्लामी हुक्म मुतारिज हो, वहां शरीयत को ठुकरा दिया जाए। यह इस्लाम की शान और एक मुसलमान के ईमान का तकाजा नहीं है। इसलिए जिंदगी के हर मोड़ को, जिंदगी के हर लम्हे को और जिंदगी के हर उस पेश आमदा मसाले को जो हमारी जिंदगी में पेश आता है, उन तमाम मसलों का हल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाम की शक्ल में, कुरान और सुन्नत की शक्ल में हमारे सामने पेश कर दिया है। रहनुमाई के लिए, हिदायत के लिए, रोशनी हासिल करने के लिए रब्बुल आलमीन ने हमें रास्ता दिखा दिया है। इसलिए उन तमाम चीजों के हल के लिए अल्लाह ने ऐलान फरमाया है, वमख्तलफतुम फीही मिन शय फहुक्मुहु इलल्लाह। ऐ मुसलमानों, जब तुम्हारे दरमियान किसी मामले में निजा पैदा हो जाए, तनाजा हो जाए, इख्तलाफ लड़ाई और झगड़ा हो जाए, फहुक्मुहु इलल्लाह, तो उसका फैसला अल्लाह के हवाले है। उसका हुक्म, उसका जजमेंट और उसका तस्फिया अल्लाह की तरफ से आएगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से आएगा। और आप सुन लें, सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीथ में है, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह बिन जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि उनके बाप जुबैर बिन अवाम कहते हैं कि मेरे और एक अंसारी के दरमियान झगड़ा था, इख्तलाफ था, खेत की सिंचाई के ताल्लुक से, जमीन को सैराब करने के सिलसिले में, जमीन की आबपाशी के सिलसिले में मेरे और एक अंसारी के दरमियान इख्तलाफ पैदा हो गया। अंसारी का कहना यह था कि तुम पानी को छोड़ दो और पहले मुझे अपने खेत की सिंचाई कर लेने दो, जबकि मेरा कहना यह था कि पहले मेरा खेत पड़ता है, मेरी जमीन पड़ती है, मैं तुमसे पहले अपने खेत की सिंचाई का हक रखता हूं। और हम दोनों का इस मामले में इख्तलाफ हो गया, लड़ाई हो गई, हम दोनों ने अपना मुकदमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में लेकर के आए। आज मुस्लिम समाज का अलमिया यह है कि आज मुस्लिम समाज अपने मसाइल को, अपने इख्तलाफ को अल्लाह की अदालत में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदालत में पेश नहीं करते, किताब और सुन्नत के मीजान पर पेश नहीं करते, कोर्ट कचहरियों में लेकर के जाते हैं, जहां के बारे में कहा जाता है कि वकील भी तुम, अपील भी तुम, दलील भी तुम, गवाह भी तुम। वकील भी तुम, अपील भी तुम, दलील भी तुम, गवाह भी तुम, जिसे भी चाहो हलाल कर दो, जिसे भी चाहो हराम कर दो। मुसलमान अपने मसाइल को अल्लाह और उसके रसूल के मीजान पर, रसूलुल्लाह की अदालत पे पेश नहीं करते। क्यों? यहां झूठ नहीं चलता, यहां रिश्वत नहीं चलती, यहां फ्रॉड काम नहीं आता, यहां अपने कजिए को, अपने मामले को अच्छे अंदाज में पेश कर देने का हुनर काम नहीं आता। इसलिए लोग अल्लाह और उसके रसूल की अदालत में अपने मामलात को नहीं लेकर के आते। सहाबी रसूल दोनों अपने मामलात को रसूलुल्लाह की बारगाह में लेकर के आए, पूरा मसला बयान किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत मसाला को सुना, उन दोनों के दरमियान इख्तलाफ की जो बुनियाद थी उस बुनियाद को आपने सुना। सुनने के बाद फैसला किया, कहा कि ऐ जुबैर, तुम पहले अपने खेत को सींच लो, अपनी जमीन को सैराब कर लो, और फिर उसके बाद तुम पानी को छोड़ दो, ताकि तुम्हारा पड़ोसी अपने खेत को, अपने जमीन को सैराब कर ले। उस अंसारी ने जब यह बात सुनी, उसको शदीद गुस्सा आया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फैसला उसको अच्छा नहीं लगा। उसकी अक्ल ने यह फैसला किया कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फैसला जालिमाना, जायराना, जाबिराना और गैर मुनसिफाना फैसला है। उसकी अक्ल ने यह फैसला किया कि रसूल का यह फैसला ठीक नहीं है।
उसकी अक्ल ने कहा कि यह फैसला मबनी बर इंसाफ उसकी अक्ल के मुताबिक नहीं रहा। उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आपने जो ये फैसला किया है वो इसलिए किया है कि जुबैर यह आपके फूफी के बेटे हैं, आपने इसलिए फूफी के बेटे होने के नाते आपने फैसले में इनकी बेजा और नाजायज हिमायत की है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी सख्त नागवार लगी, शदीद गुस्सा हुए और इंतहाई गुस्से की हालत में आपने दूसरा फैसला किया। कहा, बुखारी और मुस्लिम की रवायत है, आपने कहा जुबैर जाओ और तुम अपने खेत को सींचो यहां तक कि पानी मेड़ियों तक पुर हो जाए और उसके बाद फिर तुम अपने पानी को छोड़ना ताकि तुम्हारा पड़ोसी अपने खेत को सैराब करे। जुबैर कहते हैं कि इसी बारे में, हमारे इसी इख्तिलाफ के बारे में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी फैसले के बारे में अरशे बरी रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम की आयत करीमा नाज़िल फरमाई, फला व रब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम थुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजन मिम्मा क़ज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। तेरे रब की कसम, ये लोग उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि अपने इख्तिलाफ में, अपने लड़ाई और झगड़ों में आपको हकम और जज तस्लीम ना कर ले। और सिर्फ तस्लीम ही नहीं बल्कि आपके फैसले के आगे सरे तस्लीम खम करते हुए पेशानी पर किसी किस्म का बल नहीं पड़ना चाहिए, किसी किस्म का हर्ज और तंगी महसूस नहीं होनी चाहिए। खुश दिली के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जज और आपके जजमेंट को कबूल करना ये ईमान के मौजूद होने की निशानी। और अगर ऐसा नहीं है, अल्लाह और उसके रसूल का फैसला आ गया, दिल में तंगी पैदा हो गई, पेशानियों पर बल पड़ गए, सिलवटें पड़ गईं, तो समझ लो कि फिर इंसान मोमिन नहीं है, ऐसे लोग मोमिन नहीं है या रब्बुल आलमीन का ऐलान। देख रहे हैं आप इस हदीस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला आया, एक आदमी की ख्वाहिश नफ्स से टकरा गया, कहने लगा जालिमाना फैसला है, गैर मुनसिफाना फैसला है। और इसी तरह से बुखारी और मुस्लिम की एक दूसरी रवायत में है, हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन का मुअल्लिम और गवर्नर बना करके भेजा। वो वहां गए, वहां से उन्होंने कुछ माल कुछ दौलत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजी, जिनमें कुछ सोने वगैरह भी थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दौलत को अपने सहाबे किराम के दरमियान तकसीम करने लगे। अपनी सवाबदीत के मुताबिक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो इल्म और जो रहनुमाई आपको अता फरमाई थी उसकी रोशनी में वो दौलत सहाबे किराम के दरमियान तकसीम करने लगे। तकसीम करते वक्त एक इंसान वहां बैठा हुआ था, एक शख्स बैठा हुआ था, उसने कहा या मुहम्मद इहदिल या मुहम्मद والله ان هذه قسمه ما اريد بها وجه الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الا تعمنوني وانا امين من في السماء فمن يعدل اذا لم اعدل। उसके बाद पूरी हदीस लंबी है, वक्त नहीं है। उसने कहा कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरा इंसाफ से काम लो, अदल करने में इंसाफ का दामन मत छोड़ो, फैसला करने में अदल करो। उस शख्स ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अदल इंसाफ करने में, फैसला करने में अदल का दामन मत छोड़ो। अल्लाह की कसम, वल्लाही नहादही किस्मतुन मा उरीद बिहा वजहुल्लाह, अल्लाह की कसम ये जो तकसीम हुई है, ये जो बंटवारा हुआ है, इसमें अल्लाह की रजा उसकी खुशनूदी को पेशे नजर नहीं रखा गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात सुनी, हदीस के अंदर आता है कि आप कितना गुस्सा हुए, आपका चेहरे अनवर इतना सुर्ख हो गया, इतना लाल हो गया कि ऐसा लग रहा था कि आपके चेहरे पर अनार का दाना निचोड़ दिया गया है। आपने फरमाया अला तअमनूनी वाना अमीनु मन फिस समा, ऐ लोगों सुनो, अगर मैं इस रूए जमीन पर अदल नहीं करूंगा
तो फिर कौन सी ऐसी जात है जो इस रुए जमीन पर अदल को बर्पा करने वाली होगी? अगर मैं इस रुए जमीन पर इंसाफ नहीं करूंगा तो फिर कौन सी ऐसी हस्ती है जो इस रुए जमीन पर अदल इंसाफ को बर्पा करेगी? अला तामनूनी, तुम मुझे अमीन नहीं समझते, तुम मुझे अमानतदार नहीं समझते, हालांकि अर्श वाला मुझे अमीन समझता है, रब्बे करीम मुझे अमानतदार समझता है, और तुम लोगों तुम मुझे अमीन नहीं समझते, अमानतदार नहीं समझते। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर रहम फरमाए, उन्हें इनसे ज्यादा तकलीफ दी गई मगर इसके बावजूद उन्होंने सब्र से काम लिया, और आगे आपने फरमाया कि इसकी नस्ल से ऐसे लोग पैदा होंगे जो कुरान को तो पढ़ेंगे मगर कुरान के हलक से नीचे नहीं उतरेगा, और ये काफिरों को छोड़ करके मुसलमानों को कत्ल करेंगे, अगर मैं जिंदा रहा तो इन्हें कौम आद के कत्ल की तरह मैं इन्हें कत्ल करूंगा। आज आलमी मंजरनामे पर आप जायजा लीजिए, छोटी छोटी जमातें, छोटे छोटे गिरोह काफिरों को छोड़ करके मुसलमानों को कत्ल कर रहे हैं। मैं नाम नहीं लेना चाहता किसी का, आप गौर करेंगे सारी हकीकतें खुल करके इस हदीस की रोशनी में सामने आ जाएंगे। इन दोनों वाकयात में, इन दोनों हदीसों में जो सही बुखारी और सही मुस्लिम की दोनों हदीसें हैं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले से एराज करने वाले दोनों मुसलमान थे, दोनों मुसलमान थे। जाहिर है कि वो उस दर्जे के, उस लेवल के मुसलमान नहीं थे जो सहाबे किराम की खुसूसियत और उनकी इम्तियाजी शान रही है। उनमें से ये वो लोग थे जो निफाक की सिफत से मुत्तसिफ थे, ये वो लोग थे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वकार और उनके एहतराम को अपनी मफाद के राह में कुर्बान कर देने वाले लोग थे, ये वो लोग थे जिनके बारे में रब्बुल आलमीन ने कहा अफराइता मन इत्तखज़ इलाहहू हवा, क्या आपने ऐसे शख्स को नहीं देखा जिसने अपनी ख्वाहिशात को अपना माबूद बना रखा है? ये वो लोग थे जो अपने मफाद की राह में रुकावट बनने वाली हर रुकावट को हर मुमकिन तरीके से तोड़ने के लिए तैयार रहते थे, हर रोड़े को हर मुमकिन तरीके से, हर हरबे से टालने के लिए तैयार रहते थे। वो हरबा जायज हो नाजायज हो, हलाल हो हराम हो, हक हो बातिल हो, दुरुस्त हो या गैर दुरुस्त हो, सच हो या झूठ हो, उन्हें इससे कोई मतलब नहीं। उन्हें मतलब है सिर्फ अपने मफाद से, उन्हें मतलब है अपनी गर्ज को हासिल करने से, उन्हें मतलब है अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने से। बकिया जायज होगा नाजायज होगा, हलाल होगा हराम होगा, हक होगा बातिल होगा, उन्हें इससे कोई मतलब नहीं। ये जो तरीके फिक्र है जो तारीख के मुख्तलिफ अदवार में उम्मते मुसलमान के अंदर जरासीम बन करके, कीड़ा बन करके सब खून मारता रहा है, ये अगर फिर कभी सर उठाए तो क्या ये बात कही जा सकती है कि हक बातिल हो गया है, बातिल हक हो गया है? नहीं, हरगिज नहीं। आप याद कर ले, नोट कर ले, ज़बानो बयान की गिरफ्त और ज़बानो बयान की महारत और अपने तज़िये को मुकम्मल और अच्छे अंदाज में पेश कर देने का हुनर, ये कभी भी हक को बातिल और बातिल को हक नहीं कर सकता। हक सिर्फ वह है जिसे अर्श वाले ने हक करा दिया है, बातिल सिर्फ वही है जिसे रब्बुल आलमीन ने बातिल बावर कराया है। और उसके बाद चाहे हमें पसंद आए या ना आए, हमारी ख्वाहिशात पूरी हो या ना हो, हमारा मफाद पूरा हो या ना हो, इससे कोई मतलब नहीं। अल्लाह और उसके रसूल का फैसला ही सुप्रीम जजमेंट होता है। मेरे अर्ज करने का मतलब यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाम के अंदर जो तालीमात हमें दी हैं, ये तालीमात जिंदगी के हर मसले और जिंदगी के हर मोड़ को शामिल हैं। समाज में हमारा भाई से ताल्लुक कैसा होना चाहिए, सोसाइटी में अपने मुसलमान भाई से हमारा रवैया कैसे होना चाहिए, ये हम में से हर शख्स को मालूम है। हर फर्द जानता है हम में से कि बाहमी ऐनात, बाहमी दुश्मनी, बाहमी नफरत, बाहमी बुग्ज, बाहमी कीना, बाहमी हसद, बाहमी नफरत, बाहमी जलन, बाहमी गीबत और चुगलखोरी, ये सारे के सारे आमाल इंसान को जहन्नम में पहुंचाने वाले हैं। ये सारे के सारे आमाल इंसान की नेकियों को खत्म करके, उसके ऊपर बुराई को फर्ज करके जहन्नम की राह दिखाने वाले हैं। मगर इसके बावजूद ये बात क्यों बर्पा होती है, ये बात हमारे कानों से क्यों टकराती है कि हम में से इंसान यह कहता है, यह समझता है कि मैं फरिश्ता हूं और ये मेरे सामने जो बंदा है यह शैतान है।
ये बात क्यों सुनाई देती है, हमारे कानों से टकराती है? हम में से आदमी क्यों फर्ज कर लेता है कि मैं अल्लाह की तरफ से नाजिल करता मुंतखब बनता हूं और मेरे सामने जो बंदा है ये शैतान का बंदा है? ये तस्वूर, ये ख्याल हमारे दिमाग में क्यों आता है कि हम अपने आप को दुर्रे यतीम और दूसरों को यतीम समझने की गुमराही में मुतला क्यों होते हैं? क्या हमारे दिलों के अंदर अल्लाह के सामने जवाबदेही का एहसास बिल्कुल खत्म हो गया है? क्या हमारे जहनों दिमाग के अंदर अल्लाह के सामने तने तनहा खड़े होकर के अपने तमाम आमाल का हिसाब व किताब देने का जो अकीदा और जो इतकाद जो ईमान था वो बिल्कुल खत्म हो चुका है? आप अंदाजा कीजिए। और ये मेरी पहली बात है, या अय्युहल लदीना आमनू दुखुलू फिस्सिल्म काफ्फा के तनाजुर में। और आप आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरजमीन मक्का के अंदर आए, वहां पर इबादत के तौर तरीके और बहुत सी रस्म रिवाज राइज थी मक्का के अंदर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां तशरीफ लाए और देखा कि मक्का के अंदर इबादत के बहुत सारे तौर तरीके राइज हैं जिसके बारे में उनके करने वालों का एतकाद यह है कि दीन इब्राहिमी का जुज है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से विरासत में मिला हुआ दीन का एक हुक्म है। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मुखालिफत की, आपने उसको गलत साबित करार दिया, तो बजाय इसके कि उस गलत बात को इकरार करते ही उस पर इनकार करते, इसी हक को गलत करार देने की नारवा कोशिश की। आप इसको एक हदीस के जरिए यूं समझ सकते हैं, सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत में है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने जहन्नम के अंदर अम्र बिन लुहई अल खुज़ाई को देखा कि वो जहन्नम के अंदर अपनी अतड़ियां घसीट करके उसमें गर्दिश कर रहा है। सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत है। अम्र बिन लुहई अल खुज़ाई, क्योंकि यही वो पहला शख्स था जिसने जानवरों को बुतों के नाम पर छोड़ने का रिवाज और सिलसिला शुरू किया था। आज अपने हिंदुस्तान के अंदर देखो और बाद मुख्तलिफ ममालिक के अंदर देखिए, आप बुतों के नाम पर, देवी देवताओं के नाम पर जानवरों के छोड़ने का रिवाज, ये सिलसिला इसका मौजूद कौन है? बुखारी और मुस्लिम की रिवायत बता रही है, अम्र बिन लुहई अल खुज़ाई इसका मौजूद है। इसी ने सबसे पहले बुतों के नाम पर जानवरों को छोड़ने का रिवाज और सिलसिला शुरू किया है। और यही वो शख्स है जो शाम से मक्का के अंदर बुत परस्ती को लेकर के आया, बुत परस्ती को फरोग दिया। इसका मतलब यह है कि इससे पहले अरब के अंदर, मक्का के अंदर बुत परस्ती का, बुतों को माबूद बनाने का तस्वुर और रिवाज नहीं था। यही वो शख्स है अम्र बिन लुहई अल खुज़ाई। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के अंदर आए और कहा, या अय्युहन नास कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ्लिहू, ऐ लोगो ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, कामयाब हो जाओगे, तमलिकुल अरब वल अजम, अरब वल अजम के मालिक हो जाओगे। उस शख्स ने क्या कहा, लोगों ने क्या जवाब दिया, अजअल अल आलिहा इलाहा वाहिदा इन हादा लशय्युन उजाब, ढेर सारे माबूदों को एक माबूद बना दिया। ये तो बहुत ही अजीब और गरीब बात है। क्यों? इन्ना वजदना आबाना अला उम्मतिन व इन्ना अला आथारिहिम मुहतदून, हम अपने बाप दादा को इसी तर्ज पर, इसी अंदाज पर, इसी रविश, इसी तौर तरीके पर हमने देखा है, लिहाजा हम आपकी बात नहीं मान सकते। देख रहे हैं, दलील दे रहे हैं अरब के लोग, कुफारे मक्का कुरैश मक्का दलील दे रहे हैं कि हम आपकी ये नई बात, जो जुमा जुमा आठ दिन हुआ आप नई बात लेकर के आ रहे हो, ये हमारे बाप दादा के तौर तरीकों के खिलाफ है। एक तो पुराने हक के खिलाफ है, दूसरे नई बात है, तीसरे ये सच्चाई हो भी नहीं सकती। क्यों? क्योंकि इसमें फला फला रुकावटें हैं, फला फला परेशानियां हैं। और सबसे बड़ी रुकावट ये है कि अगर ये इस दीन को आना ही था, अगर इस कुरान को नाजिल होना ही था, तो ये किसी बड़े आदमी के ऊपर, किसी सरदार के ऊपर, किसी मालदार, किसी रईस के ऊपर इस कुरान को नाजिल होना था। वलौला नुज़िला हादल कुरान अला रजुल मिनल क़रयतैन अज़ीम, मक्का और ताइफ के किसी मालदार आदमी के ऊपर कुरान को नाजिल होना था। और जब ऐसा नहीं हुआ तो फिर हम आपको नहीं मानते, आपकी बात तस्लीम नहीं करते। जरा गौर करें, हक को नापने का पैमाना यह अफराद, शख्सियत और किसी की जात नहीं है। हक वो है जिसे अर्श वाले ने हक करार दिया है, बातिल वो है जिसे अर्श वाले ने बातिल करार दिया है।
इसलिए मेरी पहली बात यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम मुसलमानों से पुरजोर मुतालबा किया है कि हम उसके दीन में इस्लाम में मुकम्मल तौर से पूरे के पूरे दाखिल हो जाएं। हम इबादात के मामले में, अखलाकियात के मामले में, समाजियात के मामले में और इसी तरह से सियासत के मामले में जिंदगी के जितने भी पहलू हैं, जिंदगी के जितने भी गोशे हैं, हर गोशे में हमें हमारी जिंदगी के अंदर इस्लाम की हुक्मरानी होनी चाहिए। इस्लाम मुकम्मल तौर से हमारे ऊपर दाखिल, हम इस्लाम के अंदर दाखिल होना चाहिए। यह मेरी पहली बात है इस आयत करीमा के तनाजुर में। लेकिन आज सूरत हाल यह है, समाज का अलमिया यह है कि आज हम में से हर शख्स इस बात को जानता है कि बाहमी ऐनाद, बाहमी बोझ, बाहमी कीना, ये सारी की सारी चीजें इंसान को हलाकत और बर्बादी और जहन्नम तक पहुंचाने वाली होती। मगर इसके बावजूद आज समाज के अंदर यह सूरत हाल का इंतहाई नाजेबापन क्यों सुनाई देता है कि हम में से हर एक शख्स दूसरे को नीस्तो नाबूद करने पर, दूसरे को तहोबाला करने पर आमादा रहता है। अगर एक मुसलमान हकीकत में वो मुसलमान है, रब्बुल आलमीन के फरमान पर उसका ईमान है कि रब्बुल आलमीन का ऐलान है وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ جو اللہ جو لوگ अल्लाह की नाजिल करदा शरीयत को फैसल न माने, जो लोग अल्लाह की नाजिल करदा शरीयत के मुताबिक फैसला न करें, जो लोग अल्लाह की नाजिल करदा शरीयत को हकम और जज तसव्वुर न करें, वो लोग जालिम हैं, वो लोग फासिक हैं, वो लोग काफिर हैं। आज समाज के अंदर आप अलमिया देखें, एक मुसलमान को दूसरे मुसलमान किस कदर तकलीफ पहुंचाता है। सहाबे किराम का अंदाज देखिए, सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है यह हदीस। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, इन दोनों के दरमियान कुछ कहा सुनी हो गई, कुछ इख्तलाफ पैदा हो गया, लड़ाई हो गई। अबू बकर ने उमर को सख्त और कुछ सुस्त कह दिया, कुछ नागवार बातें कह दी। फौरन उनका एहसास पैदा हुआ, वापस आए उमर के पास, कहा उमर मैंने तुम्हारे साथ ज्यादती की है, मुझे माफ कर दो। उमर ने कहा मैं नहीं माफ करता, नहीं माफ करता, मैं बहुत इसरार किया, कहा मैं नहीं माफ करता। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फौरन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, पूरा मामला बताया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैंने उमर को कुछ कह दिया है, और फौरन मुझे एहसास हुआ मैंने उनसे माफी मांगी, मगर उन्होंने माफ करने से इनकार कर दिया है। इधर हजरत उमर बिन खत्ताब का एहसास और उनका शऊर बेदार हुआ, फौरन अबू बकर के घर आए, देखा कि घर पर नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में आए, देखा कि हजरत अबू बकर रसूलुल्लाह के सामने मौजूद हैं। कबल इसके कि वो कुछ कहते, कुछ बोलते, उमर बिन खत्ताब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शदीद गुस्सा थे, और आप इंतहाई गुस्से की हालत में आपने फरमाया कि तुम लोग मेरे इस साथी को, मेरे इस दोस्त को छोड़ नहीं सकते, मेरे इस दोस्त को अजियत देने से, तकलीफ देने से बाज नहीं आ सकते। अरे जब दुनिया ने मुझ पर जुल्म के पहाड़ तोड़े, जब पूरी दुनिया ने मेरा साथ छोड़ दिया, मेरा दोस्त उस वक्त मेरा साथ दे रहा था, पूरी दुनिया जब मुझसे दुश्मनी कर रही थी, मेरा ये दोस्त मुझसे उस वक्त दोस्ती कर रहा था, तुम मेरी वजह से इस मेरे दोस्त को नहीं छोड़ सकते। हजरत अबू बकर ने कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गलती मेरी है, मुझसे गलती हुई है, मैंने उमर को कुछ कह दिया है, आप मेरी गलती की वजह से उमर को सरजनिश ना करें, उमर को बुरा भला ना कहें। आप उमर कह रहे हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गलती मुझसे हुई है, मैंने अबू बकर को माफ ना करके, उनको माफी का परवाना ना दे करके, मैंने उनकी शान में गुस्ताखी किया है। देख रहे हैं, दोनों अपने आप को खताकार, अपने आप को गुनहगार तसव्वुर कर रहे हैं। जब ईमान दिल के अंदर जहां घुसी होता है, तब ऐसे लोग इस तरह के जज्बात पैदा होते हैं। जब इसके उल्टा होता है, तो हम जैसे नाकारा इंसानों की एक भीड़ इस रुए जमीन पर पाई जाती है, हम जैसे नाकारा इंसानों की एक भीड़ इस रुए जमीन पर बर्पा होती है। वरना जो अल्लाह और उसके शरीयत को ना माने और माने भी, एतकाद भी रखे, वो गैर शरई अदालतों में जा करके
ظالمانہ اور جائرانہ قوانین کا سہارا لے کر کے اپنے مسلمان بھائی کو تنگ کرنے کی کبھی کوشش نہیں کر سکتا, اس لیے کہ یہ دنیا یہی رہ جائے گی. اس دنیا نے کبھی کسی کے ساتھ وفا نہیں کیا ہے, یہ دنیا بہت بے وفا دنیا ہے. اس دنیا نے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی وفاداری نہیں کی, اس دنیا نے تو بہت سے لوگوں کے ساتھ وفاداری نہیں کی جنہوں نے اس دنیا کے لیے اپنا سب کچھ تیاگ دیا, اپنا سب کچھ قربان کر دیا. وقت کے تواغیت, وقت کے فرائین سب اس دنیا میں اپنا نعرہ لگاتے ہوئے اس دنیا سے چلے گئے. موت کے آہنی پنجوں نے, موت کے چنگل نے جب ان کے اوپر موت مسلط ہوئی, انہیں لمحے بھر کی بھی فرصت اور مہلت نہیں دی. مگر ہمارا اعتقاد یہ ہے, ہمارا ایمان یہ ہے کہ ہمیں مرنا نہیں ہے, اس دنیا میں ہمیشہ زندہ رہنا ہے, یہ دنیا ہمارے ساتھ ہمیشہ رہے گی. اسی لیے اسی دنیا کے ناطے ہم اپنے ایمان کا, اپنے ضمیر کا, اپنے دین کا سودا کرنے پر تلے رہتے ہیں. وقت بہت زیادہ ہو رہا ہے, میرے عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس دنیا کی زندگی میں اسلام کو اپنایا ہے, اسلام کا کلمہ پڑھا ہے, ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں. اس کا تقاضا یہ ہے کہ ہماری زندگی کے اندر اسلام کی جلوہ نمائی ہو, سماجیات میں, معاملات میں, ہماری جذبات پر, ہماری خواہشات پر, ہمارے مفاد پر, ہماری انانیت پر اسلامی احکام اور شریعت اسلامیہ کی مکمل فرما روائی اور حکمرانی پائی جائے. ہمارا چلنا, ہمارا اٹھنا, ہمارا بیٹھنا, ہمارے کاروبار, ہماری زندگی کے تمام شعبے میں اسلام کی جلوہ نمائی, اسلام کی فرما روائی پائی جائے, یہی ہم سے اس شریعت کا مطالبہ ہے, اللہ اور اس کے رسول کا مطالبہ ہے. اللہ تعالی ہمیں مکمل طور سے اسلام کے اندر داخل ہونے کی توفیق عطا فرمائے, مکمل طور سے اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالی ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے. اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, واستغفروه انه هو الغفور الرحیم.